ब्रुक्सोमीनिया। ब्रुक्सोमीनिया का मतलब है एक तरीके का ऑब्सेशन दांत किटकिटाने का, वो भी तब जब आप सो नहीं रहे हो और आप जाग रहे हो। जागते हुए अवस्था में लोग दांत किटकिटाते रहते हैं, उनको पता नहीं रहता है, एंजाइटी होती है, किसी तरीके की चिंता होती है, परेशान होते हैं और उसकी वजह से वो अपने दांतों को किटकिटाते रहते हैं और देखने वाला व्यक्ति जो उनके अगल बगल होता है उसे बड़ा अजीब सा लगता है। इस तरीके के ऑब्सेशन को हम कहते हैं ब्रुक्सोमीनिया। था ना इंटरेस्टिंग? ऐसे ही और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए आज ही हुनर इंडिया को सब्सक्राइब करें।